तुम्हारे साथ कभी ऐसा हुआ है कि तुम्हें कोई साउंड इफेक्ट ढूंढना है लेकिन तुमको उसका नाम नहीं पता है, उस साउंड इफेक्ट को कहते क्या है, यूट्यूब पे सर्च कर करके परेशान हो गए हो, तो ये वेबसाइट तुम्हारे लिए ही है। खाओ माँ कसम। अरे हाँ, यही साउंड इफेक्ट तो ढूंढ रहा था मैं तब से। तो सिंपली आपको गूगल पे सर्च करके इस वाली वेबसाइट पे आ जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पे लाल पीले रंग की कुछ बटन दिखेंगे, बटन पे क्लिक करके आप साउंड इफेक्ट सुन भी सकते हो और यहाँ से MP3 में डाउनलोड भी कर सकते हो। इस वेबसाइट की खास बात ये है कि इंडिया में जितने सारे साउंड इफेक्ट ट्रेंड कर रहे हैं वो आपको टॉप में ही दिख जाएंगे।